हिचकी, ये तो पानी से भी नहीं ठीक हो रही है। क्या इसका कोई नुस्खा है? हाँ है ना, जो 2 मिनट में ठीक करेगी। बस क्या करना है, अब लेनी है आपको 2 बादाम और 1 छोटी टेबल स्पून चीनी, और इसको आप अच्छे से चबा जाएंगे। फिर देखिए इसका कमाल और इसका जादू। तो फिर अगली बार हिचकी आए ना, तो आप यही घर का नुस्खा ट्राई करिएगा, काम करेगा। हाँ जी, बिल्कुल काम करेगा। हिचकी हिचकी हिचक हिचकी हो ना जाना।